दादी अंडे लेकर जा रही थी, लेकिन कुछ अंडे नीचे गिर जाते हैं। फिर उन अंडों में से छोटे छोटे चूजे निकलकर टहलने लगते हैं, लेकिन भूख से चूजे चिल्लाने लगते हैं। फिर वहीं पे एक बाज आता है और चूजों का हालत देख चूजों के लिए कुछ लाने चला जाता है। कुछ ही समय बाद बाज चूजों के लिए बहुत सारे छोटे कीड़े लाकर चूजों को दे देता है। सारे चूजे कीड़े खाने लगते हैं। फिर एक दिन उसी रास्ते से दादी अंडे लेकर जा रही थी और जैसे ही दादी की नजर चूजों पर पड़ती है तो दादी सारे चूजों को पकड़कर लेकर चली जाती है। फिर जब बाज चूजों के लिए खाना लाता है तो बाज रोने लगता है क्योंकि आपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।